नमस्ते दोस्तों, डीटीएच टीवी में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे जियो के सेटअप बॉक्स की। दोस्तों मार्केट में एक जियो का सेटअप बॉक्स मुझे मिला है, उसका अनबॉक्सिंग करके मैं आपको दिखाने वाला हूं। दोस्तों ये जियो का सेटअप बॉक्स कहकर मार्केट में बेचा जा रहा है। ये जिस शॉप से मैंने यहाँ फ़ोटो निकाला है और वहाँ पर अनबॉक्सिंग भी किया है, उस शॉपकीपर से मैंने बात किया तो वो मेरे से कहा कि ऐसे सेटअप बॉक्स वो काफ़ी सारे बेच चुका है। दोस्तों जियो के सेटअप बॉक्स के नाम पर फ्री टू एयर के जो बॉक्स है वही बेचे जा रहे हैं। दोस्तों जियो का कोई सेटअप बॉक्स आने वाला तो है नहीं है, ऐसा कोई कम्युनिकेशन भी नहीं है। दोस्तों जियो का सेटअप बॉक्स का डिमांड इतना ज़्यादा है कि हर कोई कस्टमर शॉप पर आकर पूछता है कि जियो का सेटअप बॉक्स कब आएगा, जियो का सेटअप बॉक्स कब आएगा। इसीलिए शायद कुछ लोगों ने जियो का ब्रांडिंग वाला बॉक्स बनाया है, वैसा पैकिंग वाला बॉक्स बनाया है और वो मार्केट में डाला है और ये मार्केट में भी काफ़ी धड़ल्ले से बिक रहा है। दोस्तों आपको भी अगर से ऐसा कोई बॉक्स मिलता है तो आप भी इसमें ना फंसिए। जियो का अभी तक कोई भी सेटअप बॉक्स लॉन्च नहीं हुआ है। दोस्तों धन्यवाद मेरा वीडियो सुनने के लिए। दोस्तों अगर से आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, मेरे अपने दोस्त को शेयर कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।